का वायर है, इसका माइनस का वायर है और ये येलो वाला प्लस का वायर है। तो प्लस का वायर का इस तरह लगा देते हैं। इसमें स्पीकर का वायर का तार निकाल देते हैं। माइनस का वायर भी इस तरह। अब इसका डिस्प्ले का कनेक्शन कर देते हैं। ये इसका ऑडियो इनपुट का कनेक्शन है और ये इसका 5 वोल्ट सप्लाई का कनेक्शन है। 5 वोल्ट इसमें लगेगा और ये वाला इस साइड में लगेगा। इसका डिस्प्ले का कनेक्शन हो गया। अभी इसका 12 वोल्ट प्लस का वायर का कनेक्शन कर देते हैं और एक वायर लेंगे और इस साइड में लगा के इस नीचे वाले स्विच का कनेक्शन सोल्डरिंग कर देते हैं स्विच के साथ। ऊपर के साथ जो सर्किट में आया था वो प्लस के वायर इसके साथ सोल्डरिंग कर देते हैं। अभी एक एलईडी लेंगे और एक रजिस्टर लेंगे 1K का। अभी इसका कनेक्शन कर देते हैं और ग्राउंड के साथ इसका माइनस का वायर लगाएंगे इस तरह से। और रजिस्टर का फेज के वायर के साथ 1K का रजिस्टर सोल्डरिंग कर देंगे। इसका एक्स्ट्रा पट्टा कट कर देंगे। इसका एलईडी का सोल्डरिंग कर देते हैं ग्राउंड के साथ। और वो तो रजिस्टर का क्रॉस का वायर यहाँ पर लगा देते हैं। और एक ग्राउंड का वायर कनेक्शन कर देते हैं वॉल्यूम का माइनस के साथ जो इस साइड में लगा है। ये वाला वायर का ग्राउंड के साथ कनेक्शन कर देते हैं बॉडी के साथ। कनेक्शन हो गया। अभी उसका थोड़ा सा ग्लू मार देंगे और उसका टेस्टिंग करेंगे और उसका वॉल्यूम नॉब लगाएंगे। इसका नॉब लगा देते हैं तीनों लॉक को इस तरह। अभी थोड़ा ग्लू लगा देते हैं फिर उसको टेस्ट करेंगे। अभी इसको टेस्ट करेंगे काम कैसे कर रहा है। ये तो फेज ये प्लस का 12 वोल्ट प्लस का, ये माइनस का वायर। इसको पहले हम लगा देते हैं। स्विच को ऑन करेंगे, ये लाइन आ गया। FM mode, AUX mode, Bluetooth mode,
here. बहुत क्लियर आवाज आ रहा है। अब इसका कैबिनेट फिटिंग कर देते हैं। और इसका स्क्रूज टाइट करने के बाद इस तरह लुक आ रहा है सामने से और पीछे से। अभी थोड़ा उसका ऑन करके भी दिखा देंगे। Bluetooth mode.